क्या हुआ जब इस बंदे को मिली पूरे 300 साल पुरानी तिजोरी, लेकिन जैसे ही तिजोरी को खोला गया तो उसके अंदर जो निकला उसे देखकर आपकी भी आंखें फटी की फटी रह जाएंगी। तो ये घटना है अमेरिका की, जहां पर जब एक बंदा अपनी मेटल डिटेक्टर मशीन की सहायता से कीमती चीजें ढूंढ रहा था कि तभी अचानक उसे जमीन के अंदर ये एक तिजोरी मिलती है जो लगभग 300 साल पुरानी लग रही थी। इसके बाद ये बंदा उसके ताले को मशीन से काटने लगता है और ताला काटने के बाद जब इस बंदे ने उसे खोला तो उसके अंदर ऐसा क्या निकला वो जानने से पहले अगर आप भी भगवान श्री राम के सच्चे भक्त हो तो अभी के भी इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और कमेंट में जय श्री राम लिखना तो भूलना ही मत। तो जब ये बंदा उस तिजोरी को खोलता है तो उसके अंदर से बहुत सारा सोना निकलता है।